गया ठंडा। ये चेक करो मस्त। अच्छे से डिप किया और ट्राई करते अपने नेक्स्ट लेवल लाल चटनी लगा के। तो हे गाइस, वेलकम टू माय न्यू वीडियो। तो भाई जिम से आ गए हैं और भाई सर्दियाँ हो गई स्टार्ट, तो अब खाने का भाई रूटीन थोड़ा चेंज करना पड़ेगा क्योंकि दिक्कत ये हो रही है। अभी मैं सारा सामान लेके आया, फिर मैं भूल गया आलू लेने। आलू लेने दोबारा गया, इतने सब ठंडा हो गया है। लेकिन क्या कर सकते हैं भाई, वीडियो तो बनानी है। तो आज की वीडियो में स्पेशल है अपना बर्गर। मस्त, ये चेक करो। लेकिन ठंडा हो गया, खाना तो पड़ेगा, ठीक है। अपने मोमोज, टिक्की, और भाई साहब टिक्की हो गया नेक्स्ट लेवल। और ये ब्रेड वाली टिक्की आपने देखी हुई, दिल्ली में मिलती है वैसे तो। ये वाली टिक्की, साथ में इसकी जो रायता चटनी आती है इसके साथ वो, और अपने गोलगप्पे डालते हैं। हाय हाय, चपक चपक आवाज आती है बिल्कुल। तो भाई ज्यादा देर नहीं करते, वीडियो स्टार्ट करते हैं। जय बजरंगबली। भूख लग रखी है बहुत ज्यादा और बर्गर बिल्कुल हो गया ठंडा। ये चेक करो मस्त। और ये देखो बर्गर के अंदर की फीलिंग है ना मस्त। ठंडे होने के बाद यही नुकसान है, तेल की स्मेल आने लग जाती है बर्गर में, लेकिन अंदर का जो माल है वो एक नंबर। ओए होए, ये चेक करो टिक्की के साथ कितनी प्यारी दिख रही होगी शायद वीडियो में। ज़्यादा नीचे करूँ तो खिंच जाएगी। टिक्की का पीस उठाते हैं और ये चेक करो, अच्छे से डिप किया और एकदम क्रीमी और एक नंबर। भाई मैंने कैसे घर पे भी नहीं बनती दही, अंकल ने ऐसे दे रखी है। वीडियो में आपने वीडियो में आपने देख लिया कहाँ से लिए मैंने ये टिक्की। नेक्स्ट लेवल भाई। जैसे शादियों में देते हैं ना, बिल्कुल वैसी है। तो करते हैं साइड में, तो इससे तो मेरा मन भर गया भाई। इसमें से आ रही है भाई तेल की स्मेल। और मोमोज, मोमोज ट्राई करते हैं अपने नेक्स्ट लेवल लाल चटनी लगा के। इसमें है सोयाबीन की स्टफिंग।
एक मुंह में ऐसी चीज है जिससे मन नहीं भरता। ठंडे हो चाहे गर्म कोई फर्क नहीं पड़ता इससे। चेक करो। भाई साहब ये तो बहुत चिल्ड है। पीऊंगा कैसे इसको। नेक्स्ट लेवल। ये चटपटे, ये थोड़ा खट्टा मीठा। बर्गर में तो तेल की स्मेल थी, आपको पता ही है। जो टिक्की मजा दे रही है ना, प्याज डालते इसके अंदर। मेरे पास प्याज है। हम्म। मजा आ गया। अरे मैं तो पापड़ी चाट लेने गया था। गोलगप्पे ये रे, आलू ये रे, दही ये रे, दही वाला गोलगप्पे बनाएंगे आज का। सच बताऊं, आज मोमोज सबसे बेस्ट लगे ना सब में से। अब बनाते हैं गोलगप्पे मस्त वाले। चटनी डाल लेते, इसी से डाल लेते हैं चटनी। चम्मच तो आई अपने पास, कभी टेस्ट सारा ही खराब हो जाए मजे मजे के चक्कर में, क्योंकि ये भी मिट्टी है थोड़ी दही। ये देखो कुछ ऐसे बने अपने गोलगप्पे मस्त। ट्राई करते हैं, पहले दही वाला ही करेंगे। अब सिंपल वाला। ये वाला बेस्ट है, सिंपल वाला। भाई मस्त क्रिस्पी है, मजा आ गया। लास्ट सॉफ्ट भी होगी अब तो। खत्म करते हैं इसको लास्ट को, चटचटी के साथ खा के देखते हैं। बेकार। इन चीजों का तभी फायदा जब पे गरम गरम बनती हो ना, और वहां पे खाने का जो मजा आता है, ओए होए। घर तक तो ये हो जाती है बिल्कुल। लास्ट बाइट। अब करते हैं अपन मोमोज। देखो ना टाइट हो गए, कोरा मैदा। ये देखो मैदे की कितनी बड़ी इसमें वो है।
अपना लास्ट मोमेंट ट्राई करते हैं भाई। भाई से ने दिल खुश करा दे मेरा, माँ कसम। आज तो यार सच बताऊं तो बर्गर की वजह से मूड खराब हो गया बहुत ज्यादा। जैसा मैंने सोचा था वैसा नहीं हुआ, क्योंकि मैं ज़्यादातर प्रेफर भाई तवे वाला ही करता हूँ, क्योंकि उसमें तेल की स्मेल नहीं आती। ठंडा भी हो जाएगा तो खाया जाता है। जो फ्राई पैन वगैरह में बनता है ना, तेल की स्मेल आती है, उसका बहुत गंदा काम है। तो ट्राई करते हैं भाई। एक नंबर। हम्म, मजा आ गया भाई। तो भाई वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर कर देना, और आपके भाई के चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जय बजरंगबली। जय श्री राम।